दादी अम्मा और जादुई झाड़ू। आयशा को हमेशा से रोमांचक कहानियां सुनना पसंद था, खासकर दादी अम्मा की कहानियां। दादी की कहानियों में जादू, परियां, उड़ते हुए कालीन और अद्भुत दुनिया होती थी। लेकिन उसे कभी अंदाजा भी नहीं था कि एक दिन वह खुद एक जादुई सफर पर निकल पड़ेगी। अनोखी खोज। एक दिन जब आयशा घर में अकेली थी, वह दादी अम्मा के पुराने कमरे में जा पहुंची। वहां बहुत सारी पुरानी चीजें रखी थी। पुरानी किताबें, लकड़ी की संदूक, मिट्टी के बर्तन और एक बड़ी सी अलमारी। जब उसने अलमारी खोली तो अंदर एक पुरानी झाड़ू रखी थी। ये कोई साधारण झाड़ू नहीं थी। इसकी पकड़ पर सुनहरे सितारे जड़े थे और जैसे ही आयशा ने उसे छुआ, वह हल्की रोशनी से जगमगाने लगी। आश्चर्य से भरकर वह दौड़ती हुई दादी अम्मा के पास पहुंची। दादी, ये झाड़ू चमक क्यों रही है? उसने उत्सुकता से पूछा। दादी अम्मा मुस्कुराई और धीरे से बोली, अरे, तो तुम्हें मेरी जादुई झाड़ू मिल गई? जादुई झाड़ू? आयशा की आंखें हैरानी से फैल गईं। हाँ, ये कोई साधारण झाड़ू नहीं, ये उड़ सकती है। जब मैं तुम्हारी उम्र की थी तब मैं इस पर उड़ान भरती थी। आयशा खुशी से उछल पड़ी। क्या मैं भी इसे चला सकती हूँ? दादी अम्मा ने सिर हिलाया और बोली, अगर तुम हिम्मत रखो और मंत्र सही से बोलो तो जरूर। पहली उड़ान। दादी अम्मा ने मंत्र सिखाया। उड़ जा, बादलों से आगे बढ़ जा। आयशा ने मंत्र बोला और अचानक झाड़ू हिलने लगी। वह थोड़ा घबराई, लेकिन फिर हिम्मत जुटाकर उस पर बैठ गई। जैसे ही उसने मंत्र दोहराया, झाड़ू धीरे धीरे हवा में उठने लगी। उसकी खुशी का ठिकाना नहीं था। वाह दादी, मैं उड़ रही हूँ। दादी अम्मा भी झाड़ू पर बैठ गई और दोनों आसमान की ओर उड़ चले। नीचे घर, पेड़ और सड़कें छोटी होती जा रही थीं। ठंडी हवा उनके चेहरे को छू रही थी और चारों ओर बादल तैर रहे थे। शायद बादलों की दुनिया। आगे उड़ते हुए उन्होंने एक छोटा सा बादल देखा जो रो रहा था। क्या हुआ? तुम क्यों रो रहे हो? आयशा ने पूछा। बादल ने आंसू पोंछते हुए कहा, मुझे बारिश बरसाना नहीं आता। सारे बादल मुझ पर हंसते हैं। दादी अम्मा ने प्यार से कहा, हर चीज सीखने में समय लगता है। एक दिन तुम भी खूब अच्छी बारिश करोगे। बादल मुस्कुरा दिया और हौसले से भर गया। सितारों की दुनिया। आगे उड़ते हुए वे तारों की दुनिया में पहुंच गए। वहां एक नन्हा सितारा था जो अपनी रोशनी को देखकर हैरान था। दादी अम्मा, मैं क्यों चमकता हूं? सितारे ने पूछा। दादी अम्मा ने समझाया, जो लोग अच्छे काम करते हैं वे भी तुम्हारी तरह चमकने लगते हैं। अच्छाई की रोशनी सबसे सुंदर होती है। आयशा को यह बात बहुत अच्छी लगी। उसने सोचा कि वह भी अच्छे काम करेगी ताकि वह भी सितारों की तरह चमके। और बहादुरी। अचानक एक तेज आंधी चलने लगी। हवा के तेज झोंकों से झाड़ू हिलने लगी। आयशा डर गई, लेकिन दादी अम्मा ने कहा, डरने की जरूरत नहीं, बस झाड़ू को कसकर पकड़ो और विश्वास रखो। आयशा ने हिम्मत जुटाई और झाड़ू को मजबूती से पकड़ लिया। उसने मंत्र दोहराया और झाड़ू फिर से संतुलित हो गई। थोड़ी ही देर में आंधी रुक गई और वे सुरक्षित नीचे आ गए। सबसे बड़ा जादू। जब वे घर पहुंचे तो आयशा ने खुशी से कहा, दादी अम्मा, यह सफर बहुत मजेदार था, लेकिन मुझे सबसे बड़ी सीख मिली। असली जादू उड़ने में नहीं,